जब अमेरिका में लोगों को हिचकी आती है तो वो पानी पी लेते हैं जिनसे वो आराम मिल जाता है। और जब जापान में लोगों को अचानक हिचकी आती है तो वो पानी पी लेते हैं और कुछ खा लेते हैं जिनसे उन्हें आराम मिल जाए। और जब हमारे इंडिया में किसी को हिचकी आती है वो ना कुछ पीते हैं और ना कुछ खाते हैं, वो सोचते हैं कि हमें कोई लगता है याद कर रहा है, अगर कर रहा है तो कौन कर रहा है।